कब से प्रॉब्लम है आपको? मुझे लगभग 1-1.5 महीने से प्रॉब्लम है। अच्छा अच्छा। और ये ओकेजनली होता था। अच्छा अच्छा। फिलहाल 2 दिन से जी जी। लगातार बहुत ही ज़्यादा सीवियर पेन अच्छा अच्छा। दर्द कहाँ से कहाँ जा रहा है सर? ये मेरे लोअर बैक में? राइट हैंड साइड पे। अच्छा, लोअर बैक में, हिप में होता हुआ जा रहा है आपके? हिप में होता है। अच्छा। हाँ, अब करिए तो भाई। बॉक्स है ना? शरीर लूज रखिए। बस बस लूज रखिए ऐसे। शोल्डर वोल्डर अपना ये देखिए, कमर में देखिए, पहले से ऐसा फील हो रहा है, झुक कर देखिए।